इसी तरीके से दोस्तों हमको देखो ये आपको पकाना है। ये इसमें अदरक और शहद और काली मिर्च मिला के बस, और जितना अच्छा ये पक जाएगा उतना ही बहुत ही अच्छा। देख रहे हो आप कितना गाढ़ा गाढ़ा हो रहा है ये। और एक चीज़ इसमें याद रहे, इसको खाने के बाद आप पानी का तो बिल्कुल ही सेवन ना करें और पानी ना लें इसके साथ में, और बिल्कुल मुंह बंद करके सो जाएं। और ये रात को लेटते टाइम लें तो बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। सुबह तक एकदम आपको खांसी में भी आराम मिल जाएगा और सर्दी भी निकल जाएगी शरीर की। ठीक है दोस्तों, तो अब इसी के साथ मैं आपसे लेता हूँ विदाई और आपको करता हूँ गुड नाइट और शुभ रात्रि और साथ में जय श्री राम।